क्या आपने कभी सोचा है जो हमारे ब्रेक होते हैं ये रोडवेज की तरफ आवाज़ क्यों करते हैं? तो इसका सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पे देख पा रहे हो आप, जो ये टायर है इसके नीचे देखो कितनी धूल है। जो यहाँ नीचे लगता है इधर ब्रेक के साथ जो है ये मिलके जो है आवाज़ आता है आपस में, जो है ये आपस में जो है ये जो चिपकेगा जब इस टायर के यहाँ पे। तो इसको कुछ इस तरीके से साफ़ करना है तुम्हें, और इसको जो है अच्छी तरीके से साफ़ करके जो है हमारे जो ब्रेक होते हैं उनको जो है फिट करना है। तो यहाँ पे देखो हमने हवा मार के देखा था कितनी गंदगी होती है यहाँ पे। ये देखो यहाँ पे जो है गंदगी देखो भाई कितनी ज़्यादा धूल है। तो भाई ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक मारो और चैनल को सब्सक्राइब करो, और आप भी देखो ऐसे ही साफ करो। यहाँ पे देखो पूरा साफ हो गया है। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।